नमस्कार मी संदीप देसाई आजचा दिवस खास आहे कारण आजच्याच दिवशी सत्याऐंशी वर्षांपूर्वी एका अद्भुत गायिकेचा जन्म झाला पद्मविभूषण असो की फिल्मफेअर भारतातल्या असंख्य पुरस्कारांवर या गायिकेच्या नावाची मोहर उमटली आहे त्यांचं नाव आशा भोसले आज आशा भोसलेंशी आपण खास संवाद साधणार आहोत आणि जाणून घेणार आहोत त्यांच्या सदाभार गाण्यांविषयी आणि त्यांच्या चिरतरुण आयुष्य प्रवासाविषयी आणि आपल्या सोबत आहेत आशाताई आशाताई स्वागत आहे तुमचं न्यूज एटीन लोकमत मध्ये सगळ्यात पहिल्यांदा तुम्हाला वाढदिवसाच्या खूप साऱ्या शुभेच्छा ताई सगळ्यात महत्त्वाचं मला असं सा विचारायचं आहे की सत्याऐंशीव्या वर्षी इतकं प्रसन्न सुरेल आणि ताजे तवानं असणं याचं नेमकं का रहस्य काय इसका राज है रियाज मैं सुबह उठ के रियाज करती हूँ रात को भी रियाज करती हूँ और मैं अपनी आवाज को बहुत संभालती खाने पिने से भी बहुत परहेज करती परेस दही नहीं खाती खट्टा मेरी आवाज अभी तक मेरा रही है। ताई आपण बघितलं तर तुम्ही अनेक भाषां म्हणजे वेगवेगळ्या भाषांमध्ये गाणी गायलेली आहेत भाषेचं बंधन तुमच्या गायनाला कधी चाललं नाही मात्र ती भाषा जाणून घेणं आणि त्या भाषेच्या अभ्यासानंतर ते गाणं हे आपण कस साध्य करता वेगवेगळ्या भाषांमधली गाणी नहीं सब भाषा तो सीखना मुश्किल है तमिल तेलुगु मलयालम बहुत मुश्किल है लेकिन आ, मैं एक एक वर्ड से मतलब समझ जाती हूँ और मैं देवनागरी में गाना लिखती हूँ और उसके बाद कोई भी इंग्लिश गाना भी हो भी देवनागरी में लिखती हूँ और देवनागरी में मराठ मतलब मराठी हिंदी जैसा होता है वो देवनागरी में लिखती हूँ और एक वर्ड अगर बोल दे मेरे को कि जैसे ये कादल पत्ते तो कादल समझ आ गया है कि प्यार का गाना है तो उसी अंदाज से गाना पड़ता है और गाती हूं मैं तो उसी भाषा में लगता है कि मुझे समझ आ रही है सब अगदी म्हणजे गाण्याचे शब्द तुम्ही समजून घेण्याचा प्रयत्न करत असता आपल्या भाषेमध्ये अशातही सगळ्यात महत्वाचं म्हणजे तुम्ही तुमच्या वाढदिवसाच्या आमच्या सोबत असणं ही खरंच एक आनंदाची आणि चांगली गोष्ट आहे या क्षणाला तुमचे चाहते सुद्धा टीव्ही समोर बसून तुमच्या सुरावटींचीच वाट पाहत असतील कोणतं गाणं सुचतं या क्षणाला तुम्ही चाहत्यांसाठी गाऊ शकता ये कौन सा दयार है ये कौन सा दयार है हदे निगाह तक जहां। वो बार ही गुब्बार है वो बार ही वो बार है ये क्या जगह है दोस्तों जो बहुत रखता है। और बड़ा आपण बघितलं की ताई या कोरोनाच्या लॉकडाऊन मध्ये आपण सगळेच खर तर घरात अडकलोय आपणही तो अनुभव घेतलाय या काळामध्ये असं कोणतं गाणं आहे जे तुम्हाला सगळ्यात जास्त आठवलं <laughs> ऐसा कोई गाना नहीं है लेकिन आ, मैं भी पांच मैंने लोनावाला में अटकी पड़ी हूँ और सभी जेलों में पड़े हुए हैं सारी दुनिया जेल में है और इसमें एक अच्छा है कि अपने घर वाले अपने साथ हैं सब एक घर वाले एक साथ बैठे हैं घर में तो इतना साथ मिलता नहीं है किसी का बच्चों के स्कूल होते हैं आदमी लोग काम पे होते हैं औरतें मतलब तो साथ नहीं होता इतना तो ये पांच महीने में मैं खूब अपने परिवार का साथ ले रही हूँ और इसमें मैं हमेशा ये एक ही गाना याद करती हूँ कि करूँ न याद मगर <laughs> किस तरह भुरा तुझे <laughs> जो मुझे यही गाना याद आता है करूँ न याद आपण बघितलं की आशाताईंनी हिंदीसाठी दिलेली ही मुलाखत आहे आणि त्याच त्याचा संवाद आपण मराठीमध्ये मा करतोय ताई आपण आशा से आशा हे नव इनिशिएटिव्ह सुरू केले ते नेमकं का आहे त्याबद्दल थोडं जाणून घ्यायला आवडेल बाईस तारीख को बंद हुआ था और सत्ताईस सप्टेम्बर को इसका एंड होगा फिर उसके बाद आगे दूसरा ये करेंगे एपिसोड अगर तो ये बात मेरे दिमाग में बहुत सालों से थी कि हिंदुस्तान इतना बड़ा है और बहुत लोग हैं जिसमें गाना चाहते हैं गाते हैं उनको चांस नहीं मिलता है और ऐसे लोगों को मैं लाना चाहती थी बाहर उनको प्लेटफॉर्म देना चाहती थी क्योंकि मैं भी सिंगर हूं तो मुझे मालूम है कि दिक्कतें कैसी दिक्कत आती हैं कैसे तो मैं उनको आसान करना चाहती थी और मैं सुनना भी चाहती थी तो ये आइडिया मुझे मेरी ग्रैंड डॉटर की वजह से मिला उसने ऐसे ही जैसे आप मेरे से बात कर रहे हैं जूम पे वैसे उसने कुछ पार्टी की थी अपने दोस्तों के साथ जूम पे तो मुझे उससे आइडिया मिला कि ऐसा हो सकता है और फिर लोगों से मैंने कहा कि दो मिनट का गाना मुझे गा गा के भेजें फिर मैं उनमें से अच्छा निकालूंगी और मैं एक लाख रुपया उनका मैंने फर्स्ट आने वाले को अपनी तरफ से करूंगी फिर जो दुसरे भी हैं उनको भी पता नहीं अभी तक तो मैं बहुत सोच रही हूँ आपण बघितलं की आशाताईंनी आपल्या कारकिर्दीमध्ये अनेक भाषांमध्ये गाणी गायलेली आहेत तशी काही इंग्रजी भाषेमध्ये सुद्धा त्यांनी गाणी गायलेली आहेत त्याबद्दल त्यावेळेचा तो अनुभव कसा असेल त्या ऐकूयात आशाताईंच्याकडून बहुत गाणे गा चुकी हू इंग्लिश मे भी और सारी जबानो में गाना गाय आला फुगा चोबा का मैंने रशियन गाना गाया था और बहुत बहुत ही वो उनको रशिया में बहुत अच्छा चला था वो तो ऐसे इंग्लिश में भी बॉयजॉर्ज के साथ एक याद है मुझे किस्सा के मैंने बॉय जॉर्ज से कहा कि तुम हमारे एक हीरोइन है सायरा बानू उसके जैसे दिखते हो <laughs> तो उसने बोला नहीं नहीं मैं उससे अच्छा दिखता हूँ <laughs> तो मिलता था <laughs> तो बॉयज जॉर्ज का एक किस्सा मुझे बहुत याद आता है हमेशा और इंग्लिश लोग अलग होते हैं उनका स्टाइल अलग होता है सब हमारे लिए बड़ा मुश्किल था अपनाना लेकिन मैं जहाँ जाती हूँ वहाँ बन जाती हूँ पानी तेरा रंग कैसा जिसने उलाए उससे आशाबाईंची सांगितिक कारकिर्द आर डी बर्मन यांच्या सोबत यांची खास सोबत खास राहिलेली आहे आणि त्याविषयीच त्यांच्या आठवणी आशाताईंनी सांगितलेल्या त्याही बघूया उनके तो बहुत सारे गाने हैं पॉप के और लेकिन मुझे जो मतलब जिस वक्त ये जमाना चालू हुआ है दम मारो दम के बाद जो जमाना चालू हुआ है उसमें मुझे बर्मन साहब नहीं थे तभी मैंने गाया था वो आ, रात शब्न भी चांदनी तीसरा कोई दूर तक नहीं इसके आगे हम और क्या कहें जानम समझा करो हो इसके आगे हम और क्या कहें जानम समझा करो ये मुझे बहुत अच्छा लगता है गाना पॉप का आपण बघूया की आरडी बर्मन आणि किशोरदा यांची आशाताईंना नेमकी कोणती गाणी आवडतात त्यांच्याकडूनच ऐकूया वो तो बहुत ही बहुत ही ज्यादा गाने हैं उनके और उसमें से निकालना बहुत मुश्किल है मेरे, मुझे जब कोई कहता है कि तुम्हारा कौन सा गाना पसंद है ज्यादा तो मुझे बहुत दिक्कत आती है तो किशोरदा के साथ हाल कैसा है जनाब का क्या खयाल है आपका हम तो मचल गए ओ ओ ओ फिसल गए आ, आ आ हाल कैसा है जनाब का क्या खयाल है आपका तुम तो मचल गए ओ ओ, ओ. यू ही फिसल गए आ आ, आ. ये गाना है दूसरा गाना वो भी है ये रातें ये मौसम नदी का किनारा ये चंचल हवा ये रातें ये मौसम नदी का किनारा ये चंचल हवा आ छोड़ दो आंचल जमाना क्या कहेगा हा हा हिंजमने का दीवाना दाढ़न दाना दा दा दबना क्या कहेगा हो छोड़ दो आंचल जमाना क्या कहे इतने गाने उनके साथ गाए हैं और इतने मजे से गाते थे हम लोग वो बहुत तो मजा की आदमी थे और बहुत अच्छे इंसान थे तो बहुत आ, मिस करती हूँ मैं पुराने जमाने को पुरानी सिंगर्स को पुरानी म्यूजिक डायरेक्टर्स को राइटर्स को जो जितने भी है मजरू साहब हैं साहिब साहब हैं शकील साहब है। जो आप देखिएगा जो उस जमाने के लोग हैं जो उर्दू समझते हैं अच्छी हिंदी समझते हैं उन उनको वो जमाना बहुत याद आएगा मुझे भी याद आता है लेकिन मैं नए जमाने के साथ पैर से पैर में रहके चलती हूँ अभिनेत्री हेलन सा पड़द्या डांस आवाज विषय आशाताई क्या हेलेन जी के तो बहुत गाने मैंने गाए हैं अभी मैं मुझे एकदम एकदम सही याद नहीं आता है uh, uh, देखो देखो वो आ गया हा, हा, हा। आपण बघितलं वेगवेगळ्या धाटणीतली गाणी आशाताईंनी गायलेली आहेत मात्र त्यातल्या त्यांच्या आवडीचा गायन प्रकार नेमका कोणता आहे त्याविषयी आशाताईंनी काय सांगितले बघूया सब गाणे अच्छे होते आपल्या आपले स्टाईल के आपल्या गाने होते हैं और मुझे ज्यादा पसंद है क्लासिकल ज्यादा पसंद है मेरे पिताजी के गाने जो हैं ड्रामा सॉन्ग बहुत पसंद है जिसमें हमको गाने को मिलता है जो हमारा गला जो कितना तैयार है वो उसको हम हमको आजमा सकते हैं बता सकते हैं फिल्म में गाना होता है तीन मिनट का चार मिनट का वो वैसा ही वैसा जाता है लेकिन गजल गाने में आपको अपनी वो दिखाने को मिलती है जैसे जिद ना करो आज जाने की जिद ना करो यूं ही पहलू तेर चलेगा, एक गझल म्हटल्यानंतर उमराव जान आठवल्याशिवाय राहत नाही आणि त्यातलं इन आखो की मस्ती मे या गाण्याचे तर आम्ही सगळेच आपण सगळेच आहोत त्या गाण्याचे एक झलक आशाताईंच्या सुरेला आवाजात ऐकूया Cookie must in our cookie must कुछ सामान तुम्हारे पास पड़ा है हो सावन के कुछ भीगे भीगे दिन रखे हैं अभी आपने एक साथ मूड देख लिया कि इन आंखों की मस्ती का मूड क्या है और पिया का मूड क्या है और इजाजत के गाने का मूड क्या है ऐसे मूड हमको चेंज करने पड़ते हैं और मैं एक मिनट में मूड चेंज करके गाती हूँ दो औरतों के गाने दो मूड के हो मैं एक साथ गाती हूँ इसका मूड अलग इसका मूड अलग मेरा नाम आशा है ना इसलिए मैं कभी आशा नहीं छोड़ती हूँ जीवन में मैं बहुत पॉजिटिव सोचती हूँ और मुझे लगता है कि सब लोगों को पॉजिटिव सोचना चाहिए आज दुनिया बंद पड़ी है पाँच महीनों से तो उनको पॉजिटिव सोचना चाहिए कि इसमें भी कुछ अच्छा है भगवान ने ये हमारे ऊपर जो दिन लाया है इसमें भी कुछ अच्छा निकलने वाला है पता नहीं फैमिली अब बहुत एक साथ जुट जाएगी लोग कम पैसे में कैसे घर चलाना है वो सीख जाएंगे जो भी आया है उसमें दिन निकालना चाहिए ये सीख जाएंगे तो ये मेरा ख्याल है ये इससे भी मैं अच्छी चीज़ निकालती हूँ कि चलो मेरी फैमिली मेरे साथ रही तो बहुत अच्छी बात है मैं खाना पकाती हूँ उनको खिलाती हूँ सब बैठ के खाते हैं ये ये कहाँ मिलता है सबको आज दुनिया इतनी फास्ट हो गई है तो मुझे लगता है कि आपण बघितलं आशाताईंचा आज वाढदिवस आहे आणि त्याच निमित्ताने नेटवर्क एटीन ही हिंदी मुलाखत घेतली होती आणि त्यातले काही क्षण आपण न्यूज एटीन लोकमत वर बघितलेत यानंतर इथंच थांबूया ताज्या बातम्यांसाठी पहा फक्त न्यूज एटीन लोकमत